हाय फ्रेंड्स, समाstanku जुड़ार और हमार एन वेल्डिंग एंड रिपेयर यूट्यूब चैनल के स्वागत। हमार पाखे आज रिपेयरिंग लगी गोटे ट्रैक्टर ट्रॉली अच्छे। तो आपण मैंने भी देखी पारे तो पछड़ डालाटा ना लगवार क्या ना लगवार कि पछड़ दुटा खुमा बाहर साइड बेंड हो जाइए। तो हमको से जिनटा कि रिपेयरिंग करवार अच्छे। आपण मैंने देखी पारे ट्रॉली थी काम तो बहुत अच्छे हेले हमको कस्टमर जितकी कही आम हेतकी काम कर दमा। तो हमको काम करवार आगु बाहर जब वेल्डिंग अच्छे खुमारे हमको से वेल्डिंग टाके कटिंग करवार पड़वा तेहरू जाकर आम डाला के बसे पारमा। तो चलो बेसी टेर न कर मैं काम के स्टार्ट करूँ चाहे और अपन मैंने देखोतन वीडियो के पूरा।
तो फ्रेंड्स मैंने ऑलरेडी काम आमर सरी सारी आउ आपण मैंने भी देखी पारुथिबे जे काम केते बढ़िया होइछे केते मेहनत लगी छे। तो एंता रिपेयरिंग रिलेटेड वीडियो देखवा लगी हमर चैनल के सब्सक्राइब करूँ और बेल आइकन के दबाई दूँ। चैनल के सब्सक्राइब करवा द्वारा फायदा इटा हेबा कि आम जेतेबेले भी नुआ वीडियो अपलोड करमु सेतेबेले पहला ही आपन देखि पारबे आ किछि जानि पारबे किछि सिखि पारबे। तो आउ गोटे फायदा इटा हेबा कि हमको चैनल माध्यम रे भी जोगाजोग कर पारबे वेल्डिंग काम रो होम सर्विस सुविधा पर।